IFB का माइक्रोवेव है। अभी क्या है तो इसका अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ। अनबॉक्सिंग होने के बाद अभी मॉडल कौन सा IFB कंपनी का IFB मॉडल कौन सा है 30 या 42 है। अभी इसका क्या है इसके बारे में इंफॉर्मेशन देने जा रहे हैं, सब कुछ बताएंगे कैसे यूज़ करना है, क्या क्या करना है। अभी देखिए सब एकदम ओके है, एकदम पैक पीस था, सब ओपन किया, इधर कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो अभी इसके बारे में इंफॉर्मेशन है प्रॉपर कैसे यूज करना है, क्या करना है, तो अभी सब कुछ दिखाने जा रहे हैं। तो मेरे यूट्यूब चैनल का नाम क्या है ER मनीष टेक। लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। थैंक यू सो मच।